मैं अपनी गायों की बीमारी से इतना तंग आ चुका हूँ कि अब मुझे अपनी सेट पे हर रोज फिनाइल का छिड़काव करना पड़ता है। नमस्कार दोस्तों, आज है मेरे इस नए डेयरी फार्म स्टार्ट करने का 20वां दिन। मैंने हर मुश्किल से लड़ते हुए छोटी सी डेयरी फार्म को आगे बढ़ाने के लिए 365 दिन का चैलेंज लिया हूँ। जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है कि मेरी लाली गाय को थनैला होने के पीछे कहीं न कहीं गंदगी भी एक रीजन जरूर है। इसलिए मैं अपनी फार्म पे बैक्टीरिया को खत्म करने के लिए रोज फिनाइल का छिड़काव करता हूँ, ताकि मैं अपनी गायों को इन्फेक्शन से बचा लूँ। मैं बिना घर बताए इतना बड़ा रिस्क लेकर ये काम चालू किया हूँ। अगर मैं सक्सेसफुल नहीं हुआ तो मुझे भी पता नहीं कि मेरा क्या होगा। दोस्तों, अगर आप भी पशुपालन करते हो तो इस काम में सबसे बड़ी समस्या क्या आती है, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।